अस्सलाम वालेकुम पंचायत वाले हो। हाँ मुंशी यूं चलता भी अपना कारोबार अल्हम्दुलिल्लाह ठीक चलता भी है। राती दूध खाती तरालियां ये छटवा लिया नहीं जस्ट सिटवा रही है ये है चाहिए ते है काते घर तो नहीं छटवा रही कोई ना चाचे तो है वाल मुंशी ढोलक ना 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 हां को सुना को नवी ताजी कोई पंचायत कोई आई गई कोई आया गया ना हरी कोई क्या नहीं अल्लाह रेसी अल्लाह दे तू आज पंचायत मंगदा खड़ो ते क्या चोरी हो क्या डकैती हो जाई में न ढोलक चलो अल्लाह दे सी आ गया था और सही तबीयत से ठीक है सारा दी ठीक है। कोई और की नवी ताजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बहुत सही बहुत अच्छा बहुत जी हां पुत्रा अरे मेरी खोती चोरी हो गई है। खोती की खोती आई चिट्टी अच्छा ओ है पे सुन वाली अच्छा मैं उनकी खानी बोली है बोली खावनी आ गई खोती दी हां ओदी बोली खाना ताकत आंदी जान आंदी है बंदे से। अच्छा तू काले मान घरू आदे के वडे बराव साडा जगह साडा हाल छोड़ लो करे चपल लगता है। हां हां मुझी तू ही चबल है मान साडा भाई आदे वडे बिराम साडा जल्दी मैं आ मुड़े सटते हैं। बोली खोती दी मेरी छोटी साहब है जमाना के तुम आखे में। हां चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम तुम्हें क्या लगता है चलो अपना जीवा भैया ओए मारते बाओ चौधरी कोल बात है तो बंदा तो कोई डोए धरती तो दगाड़ी परे मुकावनी है परे मुकाम उछल लिया असई बंदे तू ही बंदा हां की में रोल है के रोल है साडी खोते जो हो गई है मेरा हां हां सही दस सवाल चोरी केड़ा बंदा कर सकदा तुम्हारी कहने ना तुम्हारी दुश्मनी है साडी तक ज्ञान दुश्मनी नहीं वो शक कौन है शक ना चोर ये नहीं बताई के दीपा घमली दीपा घमली कौन दो संसार अच्छा मुझे का घमली हां घमली दो यार उन ये दूसरा शिकायत पहले ही है मज्जा चोवे दे खोती चोवे दे आदे ना डोले के मैं वजी थे ढोलक जो मेरा नाम है मुंशी ढोलक। पता है मोटू नु नाल लेवन को एक बंदा बिया लेवन मुजीबा घमली चोर नहीं बता निकाल क्या जा पकड़ तो ले आवन जरा ना इसे ना लोग पकड़ लिया था मुंशी ओनु पकड़ तो ले आवन मुसलिया आ तू आ ए तो कोई बंदा ही चपल लगता मैनू तू ही आवे ले आवन चल पकड़ दे आओ किदे ढोलक मैं कीती खोती चोरी कालो पोसिया सु मैं खासा दी बोली बोली खात मेरे राचिया जान मैं बाड़वा पहलवान ए ए आंदा तो यार है मुल्ची ढोलक भी है अल्लाह खैर करे आज ओ ना आवे मुंशी नु गल्लुआ हाँ हाँ सरदार सरेंदा पिया सरदार एयरपोर्ट अच्छा चोरियां करेला क्या होने सरदार साहब हां अपना चोरे ने खोती चोरी की थी अच्छा गए आखे पिया वो खोती चोरी हाँ कहीं दा प्यो कना खोती का तो पीता ही नहीं खोती मां जुदा ही नहीं सी पीता ए आके पीते ना हम कोई चोरियां करेंगे आज खोती चोरी की है कोई ना मैं कहा नहीं तू की है मैं कहा नहीं मेरा नाम छोटा ना दे जल्दी आ चौधरी साहब माफ करो जो इतना जुल्म न करो इनके नाल नहीं छोटा वसासु तो पता लग जी में के आ चौधरी साहब माफ करो चाहे इंसान माफ कर ही होता नहीं तू ठीक था ना नहीं खरे बोली जा चौधरी साहब बोली तू का गावणी है रहमान ना दे अंदाज किले खोती कहनी चोरी की थी मैं सही दास चौधरी साहब तू की थी खोती चोरी इसे की थी हां ये खोल दिया हां दास की दे भाई मैं कहनी की थी चोरी चौधरी साहब की थी क्या है? दसे ना दसे ना ए रात की साढ़े घर को शोर आंदा पिया तेरी आदमी मुंशी बात चौधरी कर साहब अनुवाद चौधरी साहब रात की साढ़े घर को आंदा पिया शोर मैं आखा एक चौधरी एयरपोर्ट का इलाज है ते इंदे चोर की वतन ए तो हुन में आपको पता लगा पिया ए मुझे कोई बगैर चोरी
नहीं की नहीं तू कीती है मैं क्या नहीं तू की गोली खासे खासा चोरी कीती है मैं क्या नहीं तू की कीती है मैं क्या नहीं की तू वो चोरी कीती है उन खोती केड़े इलाके में बदी खड़ी है होती मैं की थी क्या चोरी आईडास अच्छा अच्छा हाले ते बदी खड़ी है हाँ हाँ उठाई बदी करो या अल्लाह ने उन तेरी सजा पता के क्या सजा दे सारे इवे सारे संगे कर दे हां ए कुकू माछी की शादी ते इनकार के डांस करे नखड़ोवे आज दिखा दे डेगुटी थाना डांस दिखा नहीं बेटी चल भाई तो ठुमके दिखा दे बस तू छुटा ढुका होती है नहीं पीछा मोड़ दे होती मैं बोली खासा बोली खड़ा दी मामा ठीक है बात हां चल ठुमका ला रखे ये no, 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 no. Oh, no, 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 no.